गुड गुड, वाह, वाओ वाओ, वेरी गुड गुड, वेरी गुड। ये वाला पैर जो है बड़ा है और ये वाला पैर में अभी भी जो है थोड़ा सा फॉल्ट है, बहुत ज़्यादा नहीं। और करो और करो, गुड, वाह, वेरी वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड, गुड, वाह। अभी यहाँ पर पेन बता रहे हैं, यानी कि ये सैटिक नर्व है और इधर से होके गुजर रही है, तो इनको L4 L5 की वजह से सैटिक नर्व कंप्रेशन हो रहा है, उसके वजह से इनको पेन देखने को मिल रहा है। तो चलते हैं, इसको हम लोग एडजस्ट करते हैं और बाकी बहुत अच्छे से हम लोग इसको भी ट्रीट करेंगे और देखते हैं इसका नतीजा या रिजल्ट जो है कितना बेटर आता है। स्पाइन में कई सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इनकी जो है बिल्कुल नॉर्मल नहीं है, कह सकते हैं वर्टिब्री को लेके बिल्कुल एडजस्टमेंट होने के लिए बिल्कुल प्रिपेयर हैं, है ना। तो आपसे मैं पेशेंट देख रहा हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैं अब यहाँ पर थोरेसिक जो सर्वाइको थोरेसिक एरिया है उसको मैं पैल्पेट करता हूँ और यहाँ से मैं पेशेंट की ओर चलता हूँ, है ना, यहाँ से, है ना। एक बार गहरी सांस लीजिए, टेक अ डीप ब्रीथ, एक्सहेल, रिलैक्स, टेक अ डीप ब्रीथ, एक्सहेल, रिलैक्स। वाओ, कितनी बढ़िया आवाज़ आई, है ना। एक बार गहरी सांस छोड़िए, रिलैक्स, रिलैक्स, गुड, सीधे, गुड। पैरों को मोड़िए, रख लीजिए नीचे, नीचे रख लीजिए, गुड। सिर के पीछे ऐसे हाथ को फिंगर लॉक करके रखिएगा, ओके, वेरी गुड। एक बार थोड़े पीछे आ जाओ, थोड़े से में ऊपर चढ़ जाओ, ओके ओके ओके, बहुत हो गया, पीछे चुप रहा है ना मेरी गलता, ठीक है। उठना, थोड़े से कोई एडजस्टमेंट करते हैं, गुड। एक बार और छोड़िए, रिलैक्स, वाओ, बॉडी बहुत अच्छे से क्रैक हो रही है ना, कोई दिक्कत नहीं, कोई बात नहीं, ओ गुड, वेरी गुड। हैंड को दीजिए, वेरी गुड, ढीला रखिए हाथ को, गुड, वेरी गुड, गुड, वेरी गुड। एडजस्टमेंट में कोई कमी नहीं छोड़ रहा हूँ, है ना, मैं अपनी तरफ से पूरा दे रहा हूँ, है ना, 100%। एक बार सीधे लेटो, बिल्कुल सीधे सीधे पैर करो, थोड़ा बाहर की ओर आओ, वेरी गुड। हमारे लंबर एरिया है उसको एडजस्ट करने और प्रॉपर आपको फोकस करके दिखाऊंगा। यहाँ पर जो यहाँ पर पैल्पेट करते हैं हम लोग, वो होता है L1 L2 एरिया, और हम इसके नीचे यहाँ पर जाते हैं जहाँ से डिस्क बल हुआ है इनके L4 L5 S1 पे, उस जगह को पैल्पेट करते हैं और उस जगह को हम ट्रीट करते हैं और हल्का सा जो है बॉडी को एडजस्ट करने के लिए यहाँ पर जो है क्रैकिंग की आवाज़ सुनाई देगी आपको, एक हल्की सी, है ना। तो ये बहुत गौर से सुनोगे तो सुनाई देगी, है ना। तो एक बार पेशेंट से कहते हैं टेक अ डीप ब्रीथ, एक बार गहरी सांस दिलाते हैं, फिर छुड़वाते हैं, बॉडी को रिलैक्स करते हैं और बॉडी को हम जो अपना काम कर देते हैं। करिए, छोड़िए, रिलैक्स, एक बार और, रिलैक्स, गुड, वेरी गुड। और अच्छा जो है इनका एडजस्टमेंट हो रहा है। एक बार थोड़ा सा नीचे को अपोजिट साइड में लेटना है आपको। पेशेंट को फिर से वही पोजीशन में लाते हैं और पेशेंट कभी भी अपने आप से लेटता है तो उसको ऐसे नहीं लेटालते हैं, है ना। बैठिए, पकड़िए, एक दूसरे हाथों को पकड़ लीजिए, गुड। अब एक बार फिर से चलते हैं, वही एरिया को वैसे ही पल्पेट करते हैं, बोन्स को जो जहाँ हमको प्रॉब्लम होती है उस जगह को। और एक बार पेशेंट से कहते गहरी सांस लो, छोड़िए, रिलैक्स, गुड। हमने इसको सियाटिका को भी, जो सियाटिका नर्व को भी रिलीज़ किया है, बैक को, हमारे लंबर और सैक्रम को भी हमने जो है यहाँ पर ट्रीट किया है, एडजस्ट किया है। बाकी पेशेंट को सीधा लेटने को बोल देता हूँ मैं, सीधा लेटिए एक बार सुपाइन लाइन में। सुपाइन लाइन बोले तो बिल्कुल सीधी पोजीशन, जो कि बॉडी की नॉर्मल पोजीशन ऊपर को देखने वाली होती है वो। लेग लेंथ को चेक करते हैं। लेग लेंथ बोले तो पैर छोटे हैं या बड़े हैं, ये मैं बोल रहा था शुरू में, एक बार मैं चेक करा देता हूँ, है ना, जिससे आप लोगों के सारे डाउट क्लियर हो जाए, वहम दूर हो जाएँ। मैं अभी दोनों पैरों में चेक कराने चलूँ तो मेरे को ये वाले पैर की लेग लेंथ थोड़ी सी कम दिखती है। चाहे तो कैमरामैन से मैं कहूँगा एक बार सामने से दिखाएं या पीछे से दिखाएं, दोनों पैर बराबर करके दिखाएं, इससे कि नो डाउट। अगर दोनों फिंगर्स को अगर मैं सामने रखता हूँ तो देखिए, एक बार बराबर से देखिए, पीछे से यहाँ से एंगल लीजिए, यहाँ से इधर से लीजिए, देखो यहाँ पर दोनों पैरों की लेग लेंथ आपको बराबर नहीं दिख रही होगी, ये है लेग लेंथ डिस्क्रिपेंसी। तो मैं इसको इक्वल करने चलता हूँ एक बार, गुड,
और वेरी गुड। और एक बार मैं फिर से चेक करता हूँ कि पैर इक्वल हुए या नहीं। तो प्रॉपर अभी देखो पैर फुल्ली इक्वल नहीं हुए हैं, फिर भी मैं एक बार और करूँगा। अभी पेशेंट को प्रॉन लाइन में लौटा लूँगा, और प्रॉन लाइन बोले तो उल्टा लेटा लूँगा, और पेशेंट को फिर से एडजस्टमेंट करने के लिए मैं फिर से तैयार कर दूँगा। तो चलते हैं, पहले इधर देख लेते हैं करके सारी चीज़ें, क्योंकि वो चीज़ें अभी भी इक्वल नहीं दिख रही थी, है ना। थोड़ा बाहर आना, बेड से बाहर उठ के आइए, आइए आइए आइए, आराम से आ जाइए, कोई दिक्कत कोई बस बस। देखो जो मैं पहले आपको दिखा रहा था कि ये सीधा पैर है वो छोटा है, और अभी भी आप देख सकते हो कि वो पैर अभी भी छोटा है। यहाँ से आप लोग आराम से देख सकते हो, कैमरे को ऊपर चला के दिखाइए जिससे कि ये चीज़ बराबर में दिख सके कि वास्तव में मैं जो बोल रहा हूँ वो पैर में इतना देखिए फ़र्क है या नहीं है। दीजिए और मेरे को एक बार ज़रा एडजस्ट करने का मौका दीजिए। गुड, थोड़ा सा ऊपर जाइए हल्का सा। मैं लेग लेंथ इक्वल करने के लिए इसको भी देखता हूँ, एंकल को एडजस्ट। गुड, वेरी गुड, थोड़ा सा ऊपर हो जाइए और हो जाइए, वेरी गुड गुड, छोड़िए, वाओ वेरी गुड। सारी चीज़ें मैंने एडजस्ट कर दी हैं। एक बार फिर से चेक करता हूँ लेग लेंथ इक्वल हुई है या नहीं हुई है ना। आइए थोड़ा सा पीछे, 19-20, बस बस बस, छोड़िए। बॉडी को चेक करने के लिए पैर को ढीला रखते हैं ना, दोनों पैरों को बराबर तोलते हैं, माप तोल मेजरमेंट करते हैं। तो देख सकते हैं दोनों पैर अभी इक्वल है ना। तो अब मैं आगे के प्रोटोकॉल पे चलता हूँ हम लोग। गुड, वेरी गुड। इसको भी हल्का सा थ्रस्ट देते हैं और बाकी पैलपेट करके एक बार देख लेते हैं जो यहाँ पर मेरे को देखने को मिल रहा था। गुड, मैंने दोनों चीज़ों को एडजस्ट किया है। अब बाकी मैं एक बार पेशेंट को सुपाइन लाइन में लेटालता हूँ। उससे पहले कि मैं आपको एक बार और दिखा दूँ कि जो अमेजिंग रिजल्ट दिखाने वाला है वो है हमारा कैरोप्रैक्टिक टूल। तो इसमें मैं जो भी करने वाला हूँ वो ये है कि मेरी जो इनको स्टैटिक नर्व जिस जगह पे कंप्रेस हो रही थी उसको मैं पहले पैलपेट करता हूँ, और अच्छी तरीके से पेशेंट को मैं उस जगह पे जाके इसको हिट कर देता हूँ। हिट करने से होता क्या है, जो हमारी बोन है उसका एडजस्टमेंट बिगड़ जाता है, उसको ठीक करने में पूरी हेल्प करता है। तो अभी थोड़ा सा थ्रस्ट मैं हल्का सा बढ़ाता हूँ। वाओ, गुड, ये हल्का हिट कर रहा है और कुछ नहीं है बस इसमें। बाकी एक बार पेशेंट को मैं सीधा लेटालता हूँ और अब नेक को एडजस्टमेंट करता हूँ। जो सर्वाइकल में प्रॉब्लम है उसमें अमेजिंग रिजल्ट देखने को मिलने वाले हैं। मैं चलता हूँ नेक को एडजस्टमेंट करने, तो ढीला छोड़िए, नेक बिल्कुल फ्री। ओके गुड। तो नेक बता रही है कि ये पोस्चर को बहुत ज़्यादा ख़राब रखते हैं। ये मोबाइल चलाने के इस्तेमाल की वजह से हो सकता है, टीवी देखने या कंप्यूटर पर बैठने की वजह हो सकती है। इसको मैं ब्लेम नहीं कर सकता कि चारों चीज़ें जो व्यक्ति इस्तेमाल करता है, सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करने वाली चीज़ होती है वो होती है मोबाइल, क्योंकि इनकी जो C6 और C7 जो बोन है वो उनको बता रही है कि इनका एडजस्टमेंट वहाँ से ठीक नहीं है, और उसको हम एडजस्ट करने के लिए पेशेंट की नेक को इस डिग्री पे ले जाते हैं और यहाँ से 45 डिग्री बाद गुड हम यहाँ से जो है इसको भी एडजस्ट कर देते हैं। इसके बाद नॉर्मल छोड़िए, ढीली छोड़िए, ढीली, गुड। टाइट मत रखना बिल्कुल भी ट्रीटमेंट के दौरान, टाइट है अभी, ढीली छोड़िए, गुड, वेरी गुड। गहरी सांस ले लो एक बार, छोड़िए, रिलैक्स, गुड, एक बार, वेरी गुड। तो मैंने नेक को भी एडजस्ट किया है। एक बार उठ के बैठिए ज़रा। आप मेरे को पेन बता रहे थे किसी हाथ में जाने वाला, शायद नेक साइड में, कहाँ बता रहे थे? जे आता है, ये आता है जो पीछे से जहाँ पे आपका गदेली था ना पीछे। एक बार सामने फेस करके बैठना, सामने उधर, ठीक है, बैठ जाओ, ऊपर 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 पैर रख के, पीछे आओ। करने को तो बहुत कुछ होता है ना। ढीला छोड़िए, गुड। इसको रखिए सेम ऐसे ही, इसी पोजीशन में ढीला, गुड। दोनों फिंगर लॉक करके सिर के पीछे हाथ रखिए। स्पाइन को करते हैं डिकम्प्रेशन, और पेशेंट से कहेंगे नीचे का वजन नीचे छोड़ देना। अब गुड, ढीला छोड़िए। हमसे किसी भी तरह का कांटेक्ट करने के लिए, संपर्क करने के लिए, ऑनलाइन कंसल्टेशन करने के लिए क्रोम खोलेंगे या फिर किसी भी ब्राउजर और वहां पर सर्च करेंगे डॉक्टर नयन सिंह पर एक आपको मेरा फोटो लगा हुआ ये वेबसाइट आएगा डॉक्टर नयन सिंह नाम से, drnayan.in करके। इसी को ओपन करना है और किसी को ओपन नहीं करना है। और मेरे नाम से कई सारी वेबसाइट आएंगी लेकिन drnayan.in करके एक ही आएगी। यहाँ पर मेरा सामने फोटो लगा हुआ होगा अच्छा सा, सामने फ्रंट पेज पे ही मे का अपॉइंटमेंट लिखा है।
इस पे क्लिक करेंगे, इसी प्रतीक्षा करते हैं। अपॉइंटमेंट पे क्लिक करने के बाद थोड़ी देर प्रतीक्षा करते हैं और कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाता है। अगर हम आपके आसपास कहीं जाकर विजिट करते हैं तो अपकमिंग इवेंट में हम लोग डाल देते हैं, आपको पता चल जाएगा हमारा नेक्स्ट इवेंट कहां पर होने वाला है। हमसे ऑनलाइन कंसल्टेशन लेना चाहते हो तो कॉल यानी कॉल कंसल्टेशन पे क्लिक करके अपॉइंटमेंट लेना होगा। अगर हमसे कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट लेना चाहते हो तो कायरोप्रैक्टिक पे क्लिक करना होगा। फिजियोथेरेपी करानी है, इनमें से कोई सी सर्विस आप सिलेक्ट कीजिए। बाकी अगर आपसे खाली फोन पे बात करनी है तो कॉल कंसल्टेशन पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर दिखाया 350 रुपए छोटी सी फीस है और आप किसी भी तरह की कंसल्टेशन ले सकते हैं। और यहाँ पर सारा कुछ करने का ऑप्शन दिखाया है, कैसे कैसे आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। और इसके अलावा आप अपना डेट सिलेक्ट कीजिए। यहाँ से मान लीजिए आज 16 तारीख का, कल मैं 17 तारीख का लेना चाहता हूँ और मुझे लेना है 12 बजे नहीं 1 बजे, तो मैं 1 बजे पे मैं क्लिक करूंगा और 1 बजे के बाद मैं यहाँ से कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा। और क्लिक करने के बाद में यहाँ से अपॉइंटमेंट के लिए अपना नाम और यहाँ से मैं अपनी ईमेल आईडी जो है डाल दूंगा, है ना। यहाँ से मैं अपना एक मोबाइल नंबर डालूंगा और मैं फिर आगे बढ़ जाऊंगा, कर देता हूँ। और कंफर्म करने के बाद में कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, आपसे रिडायरेक्ट करेगा पेमेंट के लिए। आप क्या गूगल पे करना चाहोगे या फोन पे, जो भी पेमेंट मेथड आप इस्तेमाल करते हो इस्तेमाल कीजिए और डायरेक्ट यहाँ से अपॉइंटमेंट हो जाएगा। आपको एक मेल चला जाएगा, आपको उस टाइम पे हम आपसे कॉल करते हैं और आपसे डायरेक्ट हमारी बात होती है। कैसा लगा ये हमारा कॉल करने और अपॉइंटमेंट लेने का तरीका आपके लिए, तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और हमसे अभी अपना अपॉइंटमेंट बुक कर लीजिएगा। ये बहुत ही इजी है, आप कभी कभी आप अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। मैं नयन सिंह फिजियोथेरेपिस्ट, मिलता हूं किसी अन्य वीडियो के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, अपना रखिए ख्याल। रिलैक्सेशन के लिए तो कि जो हमने मसल्स पे वर्क किया है उसको एक बार रिलैक्स करते हैं, फिर देखेंगे आफ्टर ट्रीटमेंट क्या रिजल्ट मिलता है। चलिए फ्रेंड्स, जैसा कि यहाँ पर ट्रीटमेंट जो है हमारा समाप्त हुआ, बाकी एक बार पोस्चर को लेकर पूछ लेते हैं। उठिए सर, एक बार चल के देखिए और महसूस कीजिए कि आपको जो पेन हो रहा था वो अभी भी हो रहा है तो कितना हो रहा है। एक बार चल के देखिए, जो नॉर्मल जो सा भी आपका एक्सपीरियंस हो वो शेयर करना, है ना। सही में एक बार चल के देखो अच्छे से, तब महसूस कर पाओगे। थोड़ी जगह में चल के आओ बाहर, कोई दिक्कत नहीं है। कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है, पहले से कम वही 20% करीब, 20% करीब सही। एक बार चलिए फिर पूछते हैं। तो जैसा कि फ्रेंड्स मैंने अभी जो पूरा ट्रीटमेंट किया है और ट्रीटमेंट करने के बाद अगर मैं पहले से अगर पूछता हूँ उनसे 100% कितना रिजल्ट है, तो एक बार पूछता हूँ सर अभी आप चल के देखिए, मूव करिए बॉडी को, जो अभी आप पेन बता रहे थे उसमें आपको अभी कैसा लग रहा है। एक बार अपने दर्द को महसूस कीजिए, जो आप बता रहे हैं पैरों में दर्द जा रहा है, कमर में और गर्दन में हो रहा है, यानी कि फुल बॉडी पेन हो रहा था। अब आप महसूस करिए कि आपके sciatica डिस्क बल जाओ, गर्दन के दर्द में क्या पेन हो रहा है? उतना नहीं हो रहा, 10 से 20% रिलीफ मिला है मुझे। ठीक है, यानी 100% में से पूछो तो क्या % आप अगर इसको अपनी तरफ से बताना चाहेंगे कि इसका जो अभी रिलीफ देखने को मिला है? 10 से 20% रिलीफ मिला है। कितनी देर मैंने ट्रीटमेंट किया? 20 से 25 मिनट। मतलब जितनी देर मैंने ट्रीटमेंट किया उतना ही % इनको रिलीफ देखने को मिला है ना। तो ये 10 से 20% रिजल्ट जो भी है वो मैंने आपको कोई दवा दी है यहाँ पर अभी, या फिर मैंने भी कुछ खिलाया है आपको जो बता रहे हैं? कोई दवा नहीं। जो भी कुछ है मेरा हाथ का खेल है ना। तो हालांकि मैं जो भी ट्रीटमेंट करता हूँ सब मैनुअल पे ही बिलीव करता हूँ और इनकी नेक्स्ट सेशन जो भी रहेंगे उसमें मैं कुछ और भी करने वाला हूँ बदलाव। तो मैंने अभी जो किया है उसमें मैंने ये जानना चाह रहा था कि कितना % इनको आराम हुआ। तो आगे के जो सेशन है वो जल्दी ही कंप्लीट होने वाले हैं, उसके बाद भी देखेंगे ये कितना रिलीफ बताते हैं। ट्रस्ट कैसे करके किया? मैं वही व्हाट्सअप और आपका उसमें यूट्यूब में देख रखा था। हाँ, तो देखने पे ही अच्छा लग रहा था। अच्छा कि एक बार मैं आपसे कराऊं, उससे क्या फ़ायदा होता है। तो आप ये ट्रीटमेंट कहाँ पर ले रहे हैं? रायपुर में ले रहा हूँ, छत्तीसगढ़ रायपुर में। रायपुर छत्तीसगढ़ में ले रहे हैं। तो आपने हम पे बिलीव किया और है ना, हमने जो आपके ट्रीटमेंट किया है यहाँ पर आपको ऐसा लगा कि जो आपने फ़ोटो पिक्चर या वीडियोज़ में देखा हो उससे कहीं ज़्यादा देखने को मिला हो, उससे अच्छा देखने को मिला हो, तो ऐसा क्या कहेंगे लोगों से? नहीं, सेम मिला मेरे को, जो यूट्यूब में देख रखा था सेम मिला मेरे को और सेम ट्रीटमेंट आप दें। ठीक है, कोई बात नहीं। तो जैसा कि मैं अगर जो भी आपको दिखाता हूँ तो ये नहीं कि आपको सेम टू सेम वीडियो से रिलेटेड ही करूँ। मेरे को जो भी कुछ करने की ज़रूरत होती है तो मैं आपको ट्रीटमेंट में सब कुछ इंक्लूड कर देता हूँ और बाकी आपको अच्छे से अच्छी सेवा देता हूँ, है ना। मेरा मकसद होता है आप लोग ठीक हों, पैसे को एकदम साइड से रख दो, बाकी मेरा काम आप ठीक हों, आराम से अच्छा लोगों को फीडबैक दें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग ठीक हों और मेरा नाम हो, बाकी यही काम है।
बाकी देखते रहिए, एंटरटेन कीजिए, आना है तो अपॉइंटमेंट लीजिए और सीधे मुझसे आप ट्रीटमेंट करा सकते हैं। बाय।